जैसे कि आपने वीडियो में देखा होगा, मैंने स्वराज को पूरा ही पीवीसी पाइप से बनाया है। अभी इसकी हेडलाइट को लगाना है और इसके इंडिकेटर को बनाना है, और उसके अलावा स्वराज पे प्रिंट करके इस पे स्टिकर को भी लगाऊंगा। और आप मुझे कमेंट में ये जरूर बता के जाना कि मैं नेक्स्ट आरसी प्रोजेक्ट क्या बनाया जाए। जैसे कि आप बोल सकते हो थार बनाई जाए, स्कॉर्पियो बनाई जाए, या उसके अलावा जॉन डीयर ट्रैक्टर बनाया जाए दूसरा। तो मैं उसके लिए जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा इसकी, इस पर प्रिंट करके इसके इंडिकेटर और हेडलाइट को बनाएंगे। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।